तो गाइस, क्या आपको पता है दुनिया की सबसे अच्छी ऑफरोडिंग व्हीकल कौन सी है? आप में से कई लोगों को लगता होगा कि दुनिया की सबसे अच्छी ऑफरोडिंग व्हीकल थार है, पर आप लोग गलत हैं। दुनिया की सबसे अच्छी ऑफरोडिंग व्हीकल जीप कंपास है। यह गाड़ी 4x4 वेरिएंट 2.0 लीटर के मल्टीजेट इंजन के साथ आता है, जो 168 एचपी के मैक्सिमम पावर और 350 एनएम का उच्चतम टार्क उत्पन्न करता है। इसकी कीमत 20 लाख से 32 लाख तक है।